कभी सोचा है पुराने जमाने में जब हमारे पास फ्रिज या कोल्ड स्टोरेज नहीं हुआ करते थे तब फलों को लंबे समय तक सुरक्षित कैसे रखा जाता था? चलिए आज की वीडियो में हम जानते हैं। दरअसल सदियों पहले अफगानिस्तान के लोगों ने देसी फ्रिज का जुगाड़ कर लिया था। यह फ्रिज आम फ्रिज के मुकाबले थोड़ा कैजुअल था। इस फ्रिज को मिट्टी और भूसे से तैयार किया जाता था, जिसमें फलों को रख कर उसके ऊपर सील लगा दिया जाता था ताकि उसमें हवा प्रवेश न कर पाए। और इस तरह के देसी फ्रिज में फलों को 6 महीनों तक सुरक्षित रखा जा सकता है। इस कमाल की तकनीक का इस्तेमाल करके अफगानी लोग विदाउट सीजन के भी मौज काटा करते थे।